नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपकी अपनी चैनल हेल्पिंग ट्यूब और ये है Xiaomi का 11 लाइट एनी। दोस्तों, जब आप इस फोन में कोई भी वीडियो ऑडियो देख रहे हो तो इसमें आप उसकी साउंड इफेक्ट अपनी पसंद के हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके लिए आपको सेटिंग में जाना होगा और नीचे स्क्रॉल करते ही साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है, वहां पर क्लिक करिए और नीचे स्क्रॉल करिए तो आपको लास्ट वाला ऑप्शन साउंड इफेक्ट दिखाई देगा, उसके अंदर चले जाइए। दोस्तों, साउंड को ऑप्टिमाइज करने के लिए आपके पास ईयरफोन लगा होना चाहिए। ईयरफोन के बिना आप सिर्फ प्रीसेट सेट कर सकते हैं, जिसमें स्मार्ट म्यूजिक, वीडियो, वॉइस का भी फीचर दिया गया है। हेडफोन या ईयरफोन लगाने के बाद आप बाकी के सभी ऑप्शन कस्टमाइज कर सकते हैं। पहला जो ऑप्शन है एडजस्ट साउंड टू ईयरफोन, इसमें बहुत सारे विकल्प दिए गए हैं। दूसरा इक्विलाइजर है, वो अपनी पसंद के हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। आप कोई रॉक म्यूजिक या जैज म्यूजिक, पॉप म्यूजिक वगैरह दिख रहे हैं तो उस हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, तो इक्विलाइजर भी उस हिसाब से सेट हो जाएगा। साउंड इफेक्ट में ही वॉल्यूम एडजस्टमेंट का बहुत ही एक अच्छा फीचर है। इसे अनेबल करते ही बाकी के सारे ऑप्शन खुल जाते हैं कि आप अगर 30 साल के नीचे की उम्र के हैं, 30 से 60 साल की उम्र के हैं या फिर 60 साल की उम्र के ऊपर के हैं तो आपकी सुनने की शक्ति थोड़ी कम हो जाती है, तो ये फीचर बहुत काम आता है। आप 60 के ऊपर की एज के लिए ये सिलेक्ट कर सकते हैं और अंदर भी जाएंगे तो वो भी और भी कस्टमाइजेशन है। देखिए, अगर आपके लेफ्ट ईयर में प्रॉब्लम है या राइट ईयर में सुनने की शक्ति कम है तो उस हिसाब से भी इसके वॉल्यूम को आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, साउंड इफेक्ट को इस फोन में आप बहुत अच्छी तरह से कस्टमाइज या एडजस्ट कर सकते हैं। आप भी करके देखिए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये फीचर कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।